गोंदिया जिल्ह्यात डॉक्टरांचा मोर्चा काढण्यात आला कोलकाता येथे डॉक्टर मुलीवर झालेल्या अत्याचार व हत्याच्या विरोधात मेडिकल कॉलेज जयस्तंभ चौक ते गांधी प्रतिमा गोरेलाल येथे मोर्चा काढण्यात आला मोहन तवाडे राज्य प्रतिनिधी गोंदिया हम लोग हम लोगों के साथ कभी कुछ गलत ना हो जाए इसके अलावा जो बाकी लोग हैं ये नहीं है कि सिर्फ मेडिकल फ्रेडेंटि का काम है जो नॉर्मल लोग हैं जो नॉर्मल पीपल है जब दिल्ली में निर्भया हुआ था तो पूरे देश ने एक साथ आवाज उठाई ये निर्भया से कम नहीं है ये निर्भया टू है जहाँ पर ये सिर्फ एक डॉक्टर के साथ हुआ तो ऐसा क्यों हो रहा है कि सिर्फ डॉक्टर्स बोल रहे हैं ये नॉर्मल पब्लिक को इस चीज से फर्क क्यों नहीं पड़ रहा है उनको पढ़ना चाहिए उन लोगों को आगे आना चाहिए देश की बेटी गई है देश के काबिल डॉक्टर गई है हो सकता है वो डॉक्टर आगे जाके हजार दो हजार तीन हजार लोगों की जान बचाती लेकिन उसकी जान के लाले पड़ गए तो ये गलत है इसके लिए सरकार को एक उचित तो और ठोस कदम उठाना चाहिए और इसके बारे में जल्दी जल्दी कुछ फैसला लेना तो चाहिए कितने डॉक्टर आपके आंदोलन में शामिल है और तो आगे सबको भाग लेना चाहिए और ये सबसे दर्दनाक घटना है जो हुई है हमें हमारी यही है कि हमें सिक्योरिटी चाहिए हर हर गवर्नमेंट सरकारी कॉलेज में सिक्योरिटी की बहुत बड़े हालात है क्या बोलेंगे इस घटना के की जस्टिस चाहिए ऐसा नहीं होना चाहिए था जो हुआ है उनके साथ बेटिया कहीं सुरक्षित ऐसा लग रहा है आपको बिल्कुल नहीं एक परिवार एक सपना सोचो आता है कि मेरी बेटी एक डॉक्टर बनेगी और और देश की सेवा करेंगी एक उम्मीद लगाए तक आती है निषेधार्थ जीएमसी मार्ड आसमी मार्ड वर्थी एमबीपी सर्वे निशेला है निशे जी ओ पी डी होती ती बंद ठेवली होती इमर्जन्सी सर्विसेस सुरू ठेवली होती व आज आम्ही कँडल मार्चचं आयोजन केलं होतं जेणेकरून लोकांनासुद्धा या विषयावर संवेदनशीलता यावी आणि त्यांना पण कळावे की काय चालू आहे काय होत आहे आपल्या देशात आणि डॉक्टरांसोबत काय अन्याय होत आहे ही कॅन्डल मार्च आम्ही आमच्या हॉस्टेलवरून सुरू करून आमच्या सर्व महिला विद्यार्थिनी महिला डॉक्टर्स महिला रेसिडेंट डॉक्टर्स यांच्यासोबत मिळून सर मिळून आम्ही आमच्या गोंदियाच्या मुख्य चौकातून जयस्तंभ चौक गांधी प्रतिमा मार्केटवरून घेऊन येऊन बनवा व्हिडिओ पाठवा व्हिडिओ आम्ही तुमच्या न्याय हक्कासाठी लढा देऊ ताज्या बातम्या व घडामोडींसाठी पाहत राहा फक्त महाराष्ट्र लाईव्ह न्यूज आजच आमच्या चॅनलला सबस्क्राइब करा शेअर करा कमेंट करा आणि हो बेल आयकॉन दबायला विसरू नका जय महाराष्ट्र